الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. تمام تعریف اللہ کے لیے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اے اللہ, ماہ رمضان کا دوسرا ہے دن اور یہ پہلا عشرہ ہے. جتنے مسلمان روزے رکھتے ہیں اور جو نہیں رکھے بیمار ہیں ان کو شفائے کلی عطا فرما, اور جو رہتے ہیں ان کے روزوں کو تو قبول کر. حلال روزی کے ساتھ افطار کرا اور حلال روزی کے ساتھ سحر کرا. اور یا اللہ, میرے مسلمان بھائی محمد علی روڈ پر یا اللہ ایک جشن کی طرح ہوتا ہے, ماہ رمضان کی حقیقت نظر آتی ہے بامبے میں. میں وہاں ایک سال رمضان کے وقت تھا تو ایک بھائی وہاں نابینا ہے, ہارمونیم لے کے قوالی بجاتا ہے, گاتا ہے. کیوں آ کے رو رہا ہے محمد کے شہر میں, اللہ اس کو جنت دے. اس کی یاد آ گئی مجھے ماہ رمضان سے اور محمد علی روڈ سے. میرے مسلمان بھائیوں, فلمی دنیا کے تم سوچو, فرحان اختر بھاگ, ملکا سنگھ بھاگ, کیوں یہ اپنے مسلمان کیریکٹر بھول گیا؟ کیا اس کو عابد علی کرکٹر یاد نہیں آیا, سید کرمانی یاد نہیں آیا, کیا اس کو منصور علی خان پٹوڑی یاد نہیں آیا, اظہر الدین پاپ یاد نہیں؟ نہیں, ہمارے ہیروز فلمی دنیا کے سمجھنا چاہیے. کرکٹ کا نیشنل کریز ہے اور پاکستان میں بھی ہے, بنگلہ دیش میں بھی. اور یہ جو ہے رننگ کا بتا رہا ہے, جبکہ رننگ کا زمانہ اور جو ہے وہ کبڈی کا زمانہ یا ہاکی کا زمانہ یا فٹ بال ساگر کا زمانہ ہمارے ہندوستان میں اتنا جنون کے اتنا نہیں ہے, صرف کرکٹ کا ہے. اب ہمارے ہیروز میں عبدالستار عیدی ہے, اللہ اکبر پاکستان, انہوں نے انسانی خدمات کے لیے اپنی زندگی تو وقف کر دی. ایسے ہیروز کا نام کیوں نہیں سوچا؟ اور اس نے سر سید احمد کو کیوں نہیں پوچھا جو مسلمانوں کے لیے علی گڑھ یونیورسٹی بنے؟ اب فلمی دنیا میں دلیپ کمار سے لے کے آج کے خان تک لے لو, یوسف خان سے لے کے جو ہے عامر خان تک لے لو, مسلمانوں کے نظریوں کو کیوں تم لوگ جو ہے پیش کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ ہیروز کیوں نہیں سامنے لانا چاہتے؟ ان کے بڑے بڑے کارناموں کو کیوں جو ہے وہاں کے ہندوؤں کو دکھانا نہیں چاہتے؟ ارے ہم مسلمان صرف مغلیہ دور کے ہی نہیں ہیں, ہم مسلمان بہت کچھ کر گئے تھے ہندوستان میں. اب داؤد کی ڈی ڈے وہ آ رہی ہے, وہ اس نے جو ہے وہ کچھ نام اپنا بدنام کر دیا, لیکن اس نے یہ نہیں سوچا کہ اللہ تعالیٰ حکم دیا ہے کہ میں اپنے گھروں کی حفاظت کروں گا. نو ڈاؤٹ وہ تاریخی عمارتیں ہماری جو ہے شہید کرنا چاہ رہے تھے دشمن ہمارے, لیکن اللہ کا وعدہ ہے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا محمد مطلب جب ابرا کے پاس گئے تو ابرا نے کہا کہ میں اللہ کے گھر خانہ کعبہ کو جو ہے مسمار کروں گا, شہید کروں گا. تو ہمارے ابو مطالب نے کہا کہ جا, وہ تو میرا گھر نہیں ہے, میں تو صرف میرے اونٹوں کے لیے پاس آیا تھا تیرے دربار میں, لہذا تو میرے اونٹاں دے دے, اللہ کا گھر ہے اللہ جانے. مگر داؤد نے ہمارا نام بدنام کیا, اب اس کے نام سے ہماری فلمیں بن رہی ہیں, حاجی مستان کے نام سے ہماری فلمیں بن رہی ہیں, یعنی تو بلا دین کے نام سے ہماری فلمیں بن رہی ہیں, جبکہ یہ سب اسلام کے خلاف ہے. دے اگینسٹ اسلام, دس ناٹ اسلام. میں کہتا ہوں کہ مسلمان بھائی, اگر ان کو کوئی بھی غیروں کو بنانا ہے مسلمانوں کے, سب سے پہلے ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہیرو جیسا کیریکٹر جو انسانیت کے لیے سب کچھ کر گئے. آپ اگر سے نو شادیاں کیے تو داؤد علیہ السلام 700 شادی کیے, کوئی بڑی بات نہیں ہے, خالی وہ ایک ہی رونا روتے ہیں ہمارے پر, پوری دنیا میں یہی روتے ہیں آپ نے 9 شادی کی تھی کیوں, جبکہ آپ نے سب کو سہارا دینے کے لیے, شیلٹر دینے کے لیے کیا تھا. تو 700 شادیاں داؤد علیہ السلام نے کی تھی, وہ بھول جائیں گے وہ بائبل میں ہے. خیر, تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ صحابہ نے, کمپینینس نے جو ہیرو کے جیسی زندگی بت, یہ بھول کے کیوں ہمارا فرحان اختر جیسا جو ہے ایسے جو اسلام کے جو ہے دشمنوں کے ساتھ مل کے ان کی ہمت افزائی یا ان کی تعریف کرنے کے لیے یہ رول کیا؟ ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ گرو نانک نماز پڑھے, گرو نانک ہنس چکے, یہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی جو ہے ہم سے اختلاف رکھتے ہیں لوگ. سردار, یہ جھولن والا باپ نہ مسلمان بھولے گا نہ سردار بھولے گا. وہ جو 1947 کے وقت میں جو بہت بڑا فساد سا ہو گیا تھا, لاکھوں لوگ مر گئے تھے, چاہے وہ سردار مرو یا مسلمان مرو, لیکن تاریخی دشمنی ایک دوسرے کی تو ہو گئی تھی, نفرت ایک دوسرے کی ہو گئی تھی. ہم مسلمانوں کے بہت سے بڑے نامی گرامی مسلمان سردار احمد نے یونیورسٹی بنائی تھی علی گڑھ کی, کیوں مسلم بول کے پرٹیکولر نام سے کام کیوں نہیں کرنا چاہتا مسلمان؟ عامر خان ہو یا یوسف خان سے لے کے آج تک دیکھ لو تم, کیا آصف سے لے کے یا کمل امریز, کوئی مسلمان مسلمانوں کے لیے کیوں کام نہیں کیا بامبے کے اندر؟ جبکہ حاجی علی ہیرو ہے,
हाजी अली के नाम से जाना जाता है ये बॉम्बे। बॉम्बे शहर को बचाने वाले माहिम के मखदूम मोहिद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह और ये हाजी अली, इस तरह से हर शहर में एक वली जो है कंट्रोल में अब्दाल खुतूब रखते हैं और जो है सियासी भी अगर लीडर आते हैं तो अब्दाल खुतूब सेलेक्ट करके भेजते हैं। तो ये हमारे मुसलमान हीरो क्यों नहीं बनना चाहिए? अब जो दाऊद इब्राहिम के नाम से डी डे कुछ नाम से मूवी आने वाली रमज़ान में, और ये फरहान अख्तर की मूवी अभी कल से लगेगी, नो डाउट उस वो काफ़ी इनामत लेगा, लेकिन क्या वो क्रिकेट की बात है? वो तो रेस की, भागने की, भागने वर्ल्ड में किसने देखा है? मैराथन जैसी रेस हर जगह होने लगी है दुनिया में, उससे क्या मिलना है? अरे मुसलमान पहले ये बात सोचो, मोहम्मद अली रोड पर जाओ रोजे के वक्त में कितनी खुशी होती है, देखो जल्दी खोलो कह रहा है अल्लाह ताला, सबसे बड़ी खुशी मालूम हो जाती है इंसान को। दूसरी बात, एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दुश्मन आया था, उसने कहा कि ईमान के माने बताओ, आपने सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया नेकी करो तुम्हारे दिल को खुशी होगी, तुम्हारे दिल में और जिस्म में सारे तुम्हारे सारे आज़ा खुशियों से जो है बोचार हो जाएंगे। अच्छा फिर अगर तुम बदी करो तो तुम्हारी ज़मीर मलामत करेगा, तुम अपने आप में नहीं रहोगे, ये हकीकत ईमान की है। और एक बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तरीक़े हैं हम जो मानते हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा कैरेक्टर था। सरकार सिर्फ कैरेक्टर के लिए आया बोले, मैं तो अखलाक के लिए आया बोले, हमारे अखलाक बताओ ना मेरे भाई। मुसलमान बनते हो तो माह रमज़ान में शैतान क्यों बंद कर देता है सोचो अल्लाह ताला, क्यों इसमें इबादत ज़्यादा करता है आदमी, क्यों इसमें रिज़्क़ की इजाफा हो जाता है? पहचानो अल्लाह को, पहचानने कई तरीके। अल्लाह ताला कह रहे हैं आसमान में जब परिंदा उड़ता है या चील हो या बाज हो या कोई कबूतर हो, वो आसमान में उड़ के अपने परे खोलता है फिर बंद कर लेता है, तो इसको बैलेंस जब बंद कर देता है इसको थामता कौन है पूछ रहे हैं अल्लाह ताला? तो क्या कोई दूसरा खुदा होगा थामने वाला? तो बताता था आपके सामने, इंसान को खुदा समझा, जबकि इंसान माँ के ये नीचे के हिस्से से, गंदे हिस्से से आता है इंसान। ईसा अलैहिस्सलाम गंदी जगह से आए, गुरु नानक भी वही गंदी जगह से आए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसी जगह से आए, लेकिन ये सब पैगंबर हैं, ये पाक लोग हैं, ये इन लोगों को अल्लाह ने चूज़ कर लिया था। ये दुनिया के अंदर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इज्जत मिली, ये सारे हमारे हीरोज़ हैं। ये हीरोज़ की बात सोचो, दाऊद अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मूसा अलैहिस्सलाम और हमारे 27 पैगंबरों का जिक्र है, हीरोज़ हैं ये सब। ये सब के सब माँ के पेट से आए हुए, ये माँ की बच्चेदानी से आए, गंदी जगह है वो, वहाँ पर एक हफ्ता गंदा रहता है वो पार्ट औरत का। आज गंदगी को उछालने के लिए फिल्मी दुनिया बार बार मुसलमानों के स्मगलर्स के यही रोल बता रहे हैं। अब आप चले जाएं सो 70 का हिस्सा ले लेते हैं हाजी मस्तान का, फिर ये बाबरी मस्जिद के वक्त का दाऊद का, इस तरह से, या तो फिर मुसलमान लड़की किसी के साथ जो है जासूसी में या किसी ने गलत काम में बता, हमारे असल इस्लाम को क्यों नहीं बताना चाहता कोई क्यों नहीं उठना चाहता? मुसलमान के लिए काम करूँगा बोल कोई क्यों नहीं उठता फिल्मी दुनिया का इंसान, जबकि उनके लिए पैसा है, नाम है, शोहरत है। अरे बगैर पैसे के भी इंसान काम कर सकता है, जैसे अब्दुल सत्तारी जी दुनिया में मशहूर है। अरे मेरे मुसलमान भाइयों, ऐसे अल्लाह के काम करो। अल्लाह ताला कह रहा है अगर से इंसान तू अपने आप को काबिल समझता है, तेरे पास दिमाग है समझता है, ये आसमान के बाहर निकल के बताओ। अभी इंसान सिर्फ चांद तक की तहकीकात कर रहा है, उसमें क्या पानी है या हमारे लिए रिज़्क़ है या हम बच सकते जाके बोल के, उसको ये नहीं पता ये घड़ी है, ये घड़ी के अंदर पार्ट्स है। अल्लाह ताला वैसे ही आसमान में भी रखा है, प्लैनेट्स रखा है उसने, जो है तारे रखा है, चांद रखा है, सूरज रखा है, इसको हिलाना नहीं है हमारे, लेकिन साइंस अपनी कहती है दिमाग की इसको हिलाना। अरे इस हिला इसके बाहर निकल के दिखाओ कह रहा है अल्लाह ताला, तो तुमको मालूम भी हो जाएगा दूसरों का ने खुदा है तो किसी को भेज के ये आसमान से बाहर निकालता था, लेकिन अल्लाह ने वहाँ बता दिया जोर देना पड़ेगा। ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ने वो जोर से उठा लिया था, आज आसमानों में ही है वो। इदरीस अलैहि सलाम को भी ऊंचाई पर उठा लिया कह रहा है अल्लाह ताला, अब उसका डिटेल तो नहीं दिया अल्लाह ताला, मगर पहचानना है। आज ये रमज़ान के अंदर रिज़्क़ बढ़ जाता, और ये इफ्तार के वक्त में रोज़ा खोलने के वक्त में खुशी होती, अल्लाह ताला जो है आपको जो है ये बेहतरीन मौका देता नमाज का, क्योंकि शैतान बंद है, रोज़े का, तरावी का, कुरान सुनने का, जिक्र करने का,
एक दूसरे की भलाई के काम करने का, आपका ज़कात निकालना है निकाल लो, फितरा निकालना है सदखा निकालना है निकाल लो। अरे मेरे भाई, ऐसा बेहतरीन मौका दे के तुमको बचाना चाह रहे आग से, क्योंकि आग पे तो जाने वाला इंसान बराबर लिख दिया, वो हटने वाली बात नहीं। अब जैसे फिल्मी दुनिया में ले लो, एक से गंदी फिल्मियाँ बनने लगी है। अब वो यहाँ का हॉलीवुड का जो है वो जैसा रेप का या सेक्स का वो मोहब्बत का तरीका खुला आम बताना शुरू कर दिया, कोई रोकना चाह रहे। अरे पुराने बूढ़े जो जूरी में होते, क्या उन लोगों के ज़माने में ये फिल्में ऐसी बनती थी? बोल के वो नहीं रोक सकते, सेंसर को नहीं रोकना है उन लोगों को, उनको भी अंडर टेबल कुछ दे दिया जा रहा होगा। अब जाके देखो, जिसके हाथ में चाकू, जिसके हाथ में गन, खाली मार धाड़ से दीवादा, कोई बात करना नहीं चाह रहा, कोई इससे हटके बात सोचना नहीं चाह रहा, या तो सेक्स का बताना चाह रहा या लड़ाई झगड़े का बताना चाह रहा। तो ईमान ख़त्म क्यों हो जा रहा फिल्मों में गाली गलौज आगे? क्यों? क्योंकि ईमान ख़त्म हो गया इंसान का। ईमान वाला गाली देता ही नहीं, निशानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब एक आदमी आया बदी की जो है रुकना चाह रहा था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम झूठ मत बोलना। तो हर बार वो गुनाह करता और वो जो है सोचता, अरे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे को बोले और मेरे को पूछेंगे। तो बदी से बचने का भी तरीका है, अल्लाह ताला रमज़ान में बता रहा हमको मुसलमानों को, अरे तुम बदी से बचो, अरे तुम इस आसमान के बाहर नहीं निकल सकते, अरे तुम्हारी ज़िंदगी एक सांस के ऊपर मोहताज है, एक सांस के ऊपर मोहताज। ऐसे ठहरी हुई है इंसान की ज़िंदगी, पट से मर जाएगा, सांस निकली बात ख़त्म, एक सांस का मोहताज है। अल्लाह के बंदे तू कुछ नहीं है, हकीकत तेरी कुछ नहीं है। ऐ मेरे मुसलमान भाई, अल्लाह के हो जा, तेरे को निशानियाँ नज़र आने लगेगी अल्लाह की। अल्लाह के हो जा, मैं सच बता रहा हूँ, तुझे मदद भी आने लगेगी। मैं इंशाल्लाह कोई जो एग्ज़ाम पास करने की दुआ मैं बताऊँगा आगे चल के दूसरे वीडियोज़ में। मेरी बीवी LST पास हुई यहाँ, इससे पहले उसके पास 4 मास्टर डिग्रीज है, PhD डबल है, लेकिन यहाँ अमेरिका के अंदर उसको बहुत बड़ा इम्तिहान मेरी नज़र में ये था, क्योंकि यहाँ की हिस्ट्री अलग होती है, यहाँ का स्लैंग्स अलग होते हैं, एक्सेंट अलग होता है, यहाँ के लिखने का अंदाज़ भी अलग होता है, छोटी छोटी सी बात को भी गौर करते हैं। एजुकेशन बहुत अच्छा होता है यहाँ, इस वास्ते आज मिडिल ईस्ट में भी पाँव पड़ रहे हैं अमेरिका के एजुकेशन का। मेरी बीवी को मैंने कहा कि यार मिडिल ईस्ट चले जाते हैं, वहाँ जो है इंसान अच्छी ज़िंदगी, मगर मेरे बच्चों की ख्वाहिश है कि अमेरिका में ही रहें, क्योंकि एजुकेशन अच्छा होता है। तो मेरे बच्चों को मैं बचाना चाहता हूँ, मेरे मुसलमान भाइयों के बच्चों को भी बचाना चाहता हूँ। आज मुसलमान बच्चों के जितने भी हैं वो देखो जाके डांसों में, गानों में और जो है फिल्मी दुनिया में, यही क्रिकेट की ज़िंदगी के जो है बातों में बर्बाद कर ले रहे वक्त। एक एक बॉल जैसे जो है डालने के बाद में बॉलर फिर दोबारा जो है वो गिनती में नहीं आता, एक ही बार गिनती में आता है। वैसी इंसान की ज़िंदगी एक ही बार है, वो अल्लाह ने डाल दी, फिर गिनती में नहीं आएंगी तुम्हारी ज़िंदगी। अपने आप को हीरो बनाना है तो अल्लाह के जो है होने के लिए इंसानों में मुसलमानों के लिए काम करो, चाहे वो फिल्मी दुनिया के हो या कोई पैसे वाले क्यों ना हो, इंडिया में हो या कहीं भी वर्ल्ड में। अगर पाकिस्तान में है तो मुसलमानों अब्दुल सत्तार ईदी के जैसे हीरो बनो, वरना जो है ज़िंदगी ऐसे ही गुजर जाएगी, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि तुम जीरो की तरह दुनिया से गए। अल्लाहु अकबर।